These are simple verb techniques for baby. As a new mom, it will help you for sure. फर्स्ट बेबी को अपने नी पे जेंटली रखो और बैक पे हल्के से पैक करो। सेकंड, बेबी को अपनी लैप पर बैठाओ, एक हाथ से सपोर्ट दो और बैक पे सॉफ्टली रब करो। थर्ड, लेकिन इस बार थोड़ा रब और पैड दोनों मिक्स करके। फोर्थ, बेबी को अपने चेस्ट पे कडल करो, इससे वार्मथ और कंफर्ट दोनों मिलता है, वर्क भी इजीली होता है। जेंटल टच ही काफी है, फोर्स की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है।